दोस्तों नमस्ते, मैं आपके लिए फिर एक न्यू वीडियो लेकर आया हूँ। ये टाटा का नक्सॉन गाड़ी है। इसका फ्रंट टायर देखिए बैठा हुआ है। चलिए इसको कैसे चेंज किया जाता है ये चीज़ बताते हैं। जक हैंडल टूल्स 3 गो टूल्स देता है इसका। चलिए इसका पहले मेन नट ढीला करेंगे। चारों नट ढीला हो गया है। और जक किस जगह लगता है ये चीज़ बताते हैं। देखिए ये ये जगह है, बस इसी पर अच्छे से फंसा लीजिएगा। फिर ये हैंडल है, इसको फंसा लीजिएगा और बस हल्का सा लगा के घुमा लीजिएगा। फिर चक्का आपका उठने लगेगा। देखिए चक्का धीरे धीरे करके उठ रहा है। इसी तरीका से चक्का उठेगा आपका। बिल्कुल आसान है। देखिए चक्का उठ गया है। अब इसका पूरा नट हम खोलेंगे। ये 18 नंबर का रिंच है। पानी बरस रहा थोड़ा सा, इसी कारण थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। चारों नट खुल गया है। अब टायर को बाहर निकालेंगे। स्टेपनी टायर है। चलिए इसको फिट करते हैं। ये 18 नंबर का नट है। पहले नट को हम अच्छे से फंसा लेंगे। चारों बोल्ट को थोड़ा थोड़ा करके अब 18 मरीन से हल्का हल्का कसेंगे। बरसात का मौसम है, बहुत तेजी से पानी बरसता है, इसमें थोड़ा जल्दी करना पड़ेगा। जब भी नट कसें तो सामना सामनी कसें। उससे क्या होगा कि अच्छा सा बैठे अच्छे से बैठेगा टायर। रिम टाइट हो, फंस गया अच्छे से नट। अब जब को गिराएंगे, इसी तरह से घुमाइएगा, आसानी से आपका जग आपका गिरने लगेगा। देखिए चक्का गिर रहा है धीरे धीरे। फाइनल नट टाइट करेंगे। जब भी टाइट करेंगे सामना सामनी टाइट करेंगे। फाइनल टाइट हो गया है। ये पंचर टायर अच्छे से चेंज हो गया। स्टेपनी इसी तरीके से चेंज होता है। बताइए मेरा वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।